अस्सलाम वालेकुम जी। आपका हकीम मुबारक अली। इल्म तिब के साथ शरबत एजाज़ की ये बोतल है आपके सामने, ये आपको नज़र आ रही है। नज़ला, ज़ुकाम और खांसी, ये उसके लिए एक बेहतरीन दवाई है। 100% हर्बल है और खांसी फ्लू में बेहतरीन है। इसका इस्तेमाल ये है कि आपने एक गिलास नीम गर्म पानी में 2 से 3 चम्मच बड़ों के लिए इसमें डाल के हिला के आप पी लें। खाने के बाद पी लें। सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम में आपने इस्तेमाल करना है। खुशक खांसी हो या किसी तरह भी खांसी हो, ये उसके लिए बेहतरीन है। जिन लोगों को सांस लेने में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, वो लोग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको इससे शिफा होगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका हकीम मुबारक अली।